celebrating our 75th year of Independence Day. Long before India was under the rule of British Kingdom, India has suffered very badly under the British rule. Today we have all the freedoms for education, transportation, business and in every field. But before 1947, it was not such a case. There was no freedom at all for the people. It is a great Indian leaders who struggle hard to bring us the freedom with success against the British rule and earn independence to the India. This day is well celebrated in the country with much joy. The importance of the day is to remember those freedom fighters because of whom our life has become so beautiful. During the British rule, the children were not allowed to go to school and no independent trading was allowed. All the goods were taken from the India and sold at the British market at giving a huge price and giving no profits to the Indians. Indians were treated like slaves. The great freedom fighters, Netaji Subhash Chandra Bose, Mahatma Gandhiji, Jawaharlal Nehru, Bal Gangadhar Tilak, Lala Lajpat Rai and other all were the famous patriots who fought for the freedom of India. All these were not obtained but through much hard work and sacrifices made by Indian Army leader and the people. The Indian organizes many movements against the British rule and British at last succeeded in their aim. Gandhiji, our father of the nation, is the important and the main leader who brought the freedom to the country through his Ahimsa and Satyagraha method. Gandhiji dreamed a country with non-violence and peace. I love my India. Jai Hind. Bye. Thank you. Namaskar. हिंदू मुस्लिम सिख और ईसाई ही हर धर्म के लोग अनेक मानवता ही धर्म हमारा जिसने बनाया हुआ है हम सबको एक काले गोरे में भेद नहीं हम सब में मत भेद नहीं विविधताओं से भरा है देश हमारा फिर भी सब में भाईचारा जग में सुंदर देश हमारा तिरंगा ऊंचा सदा रहे हमारा धन्यवाद। सुप्रभात मैम, आदरणीय गुरु एवं मेरे प्यारे मित्रों, मेरा नाम सुमन्या राजपूत है। मेरे स्कूल का नाम केंद्रीय विद्यालय ग्यारह जयपुर है। मेरी कविता का शीर्षक है शहीदों को नमन हमारा। शहीदों को नमन हमारा, बिना कभी नहीं संघर्ष से, कभी नहीं संघर्ष से इतिहास हमारा हारा है। बलिदान हुए जो वीर जवान उनको नमन हमारा है। बिना मतलब के वीरों ने दुर्बल को नहीं मारा। जो शहीद हुए हैं सरहद पर उनको नमन हमारा है। उनकी राहों पर हम इन्हें चलना सिखाएंगे। उनकी गाथाओं को कल ये बच्चे गाएंगे। पवित्र देश भारत जो जन जन का है ये प्यारा। जो बलिदान हुए जो वीर जवान उनको नमन हमारा है। जय हिंद। थैंक यू। जब आंखें खुली हो तो धरती हिंदुस्तान की हो, जब आंखें बंद हो तो यादें हिंदुस्तान की हो। हम मर भी जाएं तो कोई गम नहीं, लेकिन मरते वक्त मिट्टी हिंदुस्तान की हो। जय हिंद। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। मेरा नाम युद्ध जखलोनिया है, क्लास सेकेंड। आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ राष्ट्र कविता मेरा देश। मेरा देश सलोना देश, चांदी सोने वाला देश, पर्वत घाटी वाला देश, सौंधी माटी वाला देश, मेरा देश।
मेरा नाम दिव्यांशु सैनी है, मैं क्लास सेकंड में पढ़ता हूँ। मेरे स्कूल का नाम केंद्रीय विद्यालय गेंद विजयपुर। हिंद देश का प्यारा झंडा ऊंचा फदा रहेगा, ऊंचा फदा रहेगा। हिंद देश का प्यारा झंडा ऊंचा फदा रहेगा, ऊंचा फदा रहेगा। तूफानों से और बादलों से भी नहीं झुकेगा, से भी नहीं झुकेगा, नहीं झुकेगा, नहीं झुकेगा, झंडा नहीं झुकेगा। केसरिया रंग भरने वाला फदा है सच्चाई, फदा है सच्चाई। हरा रंग है हरी हमारी धरती की अंगड़ाई, धरती की अंगड़ाई। और चक्र कहता है प्रतिदिन आगे कदम बढ़ेगा, आगे कदम बढ़ेगा। हिंद देश का प्यारा झंडा ऊंचा फदा रहेगा, ऊंचा फदा रहेगा। हम नहीं चाहते हम औरों की मुंह की रोटी खाना, मुंह की रोटी खाना। नहीं चाहते हम औरों को अपना दास बनाना, अपना दास बनाना। हिंद देश का प्यारा झंडा ऊंचा फदा रहेगा, ऊंचा फदा रहेगा। जय हिंद। हम छोटे छोटे बच्चे हैं, दांत हमारे कच्चे हैं। हम भी लड़ने जाएंगे, सीने पे गोली खाएंगे। हम भी लड़ने जाएंगे, सीने पे गोली खाएंगे। दुश्मन को मार गिराएंगे, मर जाएंगे, मिट जाएंगे। दुश्मन को मार गिराएंगे। हम छोटे छोटे बच्चे हैं, दांत हमारे कच्चे हैं। हम छोटे छोटे बच्चे हैं, दांत हमारे कच्चे हैं। हम भी लड़ने जाएंगे, सीने पे गोली खाएंगे।
अर्थ यहीं तक था। ये तेरी जमीन तेरे खून से ही तो सजती सवरती है राज, तेरे इश्क की मैं हकदार नहीं, तेरी हीर तो धरती है राजे। तेरी मिट्टी में मिल जाऊं गुल बन के, मैं खिल जाऊं इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जाऊं तेरे गीतों में लहराऊं इतनी सी है दिल की आरज़ू। आगे होंगे हिंदुस्तान, हमने कहा है।